तो हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। तो हम आपको सिखाने वाले हैं Vivo Y53 फ़ोन में आप अपनी रिंगटोन कैसे बदल सकते हैं। फिर आपको जाना है वॉल्यूम में जाना है आपको वॉल्यूम में। फिर आपको जाना है इनकमिंग कॉल रिंगटोन। फिर ये आपके सारी रिंगटोन आपके सामने आ गई हैं। आप अपनी मनचाही रिंगटोन सेट कर सकते हैं। और जो आपको रिंगटोन लगानी हो उस पर आप लगा छोड़ देना। जैसे कि मैं इस पर लगा रहा हूँ।